क्या आपने कभी नोटिस किया है कि छींकते समय हमारी आंखें अपने आप बंद हो जाती हैं? पर ऐसा क्यों होता है? असल में छींकते वक्त हमारी बॉडी का एक नेचुरल रिफ्लेक्स होता है जो आंखों को बचाने के लिए उन्हें बंद कर देता है। यह हमारे दिमाग की ऑटोमेटिक प्रोटेक्शन सिस्टम का हिस्सा है। अगर हम जबरदस्ती आंखें खुली रखने की कोशिश करें तो भी दिमाग इसे बंद करने की कोशिश करेगा। तो अगली बार जब छींक आए तो सोचिए, यह सिर्फ आपकी बॉडी की एक सुपर पावर है। ऐसे ही मजेदार और साइंटिफिक फैक्ट्स के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।